मास एंड मैथ, नेचर ऑफ रूट पर कंफर्म क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, नेचर ऑफ रूट पे क्वेश्चन आता ही आता है। देखो नेचर ऑफ रूट में जैसे मेरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c इज इक्वल टू 0, तो d की वैल्यू d इज इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस 4ac होता है। अगर d की वैल्यू लेस देन 0 है तो नो रियल रूट एग्जिस्ट, कोई भी रियल रूट एग्जिस्ट नहीं करता। अगर d की वैल्यू 0 के इक्वल है तो 2 इक्वल रूट एग्जिस्ट करते हैं, तो x की वैल्यू निकलती है माइनस बी बाई 2a कॉमा माइनस बी बाई 2a, दोनों वैल्यू सेम होंगी। अगर d की वैल्यू ग्रेटर देन 0 तो दो डिस्टिंक्ट रियल रूट आर एग्जिस्ट, दो डिस्टिंक्ट रियल रूट एग्जिस्ट करते हैं, तो x की वैल्यू निकलेगी माइनस बी प्लस अंडर रूट डी अपॉन में 2a कॉमा माइनस बी माइनस अंडर रूट डी अपॉन में 2a। थैंक यू।